हेलो व्यूअर्स, इससे पहले हमने पढ़ा था नीड्स फॉर वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। आज का हमारा टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ गुडविल। अब क्लासिफिकेशन ऑफ गुडविल में हमने गुडविल को जो है क्लासिफाई करा है टू टाइप्स में, टू कैटेगरीज में। तो सबसे पहले है परचेज गुडविल एंड सेकंड है सेल्फ जनरेटेड गुडविल और इनहेरेंट गुडविल। अब हम इसकी एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं कि हम आपको परचेज गुडविल किसे कहते हैं और सेल्फ जनरेटेड गुडविल किसे कहते हैं। परचेज गुडविल को हम एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ेंगे। परचेज गुडविल होती क्या है? परचेज गुडविल इज द गुडविल व्हिच इज एक्वायर्ड बाय मेकिंग अ पेमेंट। फॉर एग्जांपल, व्हेन बिजनेस इज परचेज्ड, द एक्सेस ऑफ परचेज कंसीडरेशन ओवर इट्स नेट एसेट इज रेफर्ड टू एज परचेज गुडविल। मतलब ये है कि परचेज गुडविल है वो हमें एक्वायर्ड करते हैं मेकिंग ऑफ पेमेंट, यानी जब हम पेमेंट करते हैं तो पेमेंट को करने के बाद जो एक्वायर्ड करते हैं उस गुडविल को, ये हमारे पास परचेज गुडविल कहलाती है। फॉर एग्जांपल तो हम किसी का बिजनेस परचेज करेंगे तो जो हमारे पास एक्सेस ऑफ परचेज कंसीडरेशन होगा, यानी परचेज कंसीडरेशन जो हम पेमेंट कर रहे हैं वो हमारे पेमेंट ज्यादा होगी। जो एसेट्स हमने एक्वायर किए हैं तो उस एक्वायर एसेट्स की ज्यादा होने की वजह से हमने पेमेंट जो की वो की है हमने 1 लाख रुपीस की, और एसेट्स हमें जो एक्वायर्ड हुए वो है 80,000 के। तो मैंने जो 20,000 एक्स्ट्रा दिए, ये एक्स्ट्रा 20,000 क्या होगा मेरे पास? ये गुडविल कहलाएगा। तो अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन हमारे पास गुडविल जो होगी वो होगी एक्वायर्ड बाय मेकिंग पेमेंट, यानी जब हम पेमेंट करते हैं तो उस पेमेंट के एक्वायरेशन यानी उस पेमेंट के बिहाफ पे जो हमारे पास एसेट्स आए, तो एसेट और पेमेंट के जो डिफरेंस है वो हमारा क्या कहलाएगा? गुडविल कहलाएगी। अब हम पढ़ते हैं इसका सेकंड पॉइंट। अब हमारे पास है सेल्फ जनरेटेड गुडविल, जो कि दूसरी कैटेगरी है गुडविल की। इसकी डेफिनेशन से साथ पढ़ते हैं। इट इज इंटरनली जनरेटेड गुडविल व्हिच अराइज फ्रॉम अ नंबर ऑफ कैरेक्टरिस्टिक व्हिच एन ऑनगोइंग बिजनेस पोसेसेस। यानी सेल्फ जनरेटेड गुडविल वो गुडविल होती है जो गुडविल मैं अपने बिजनेस के बिहाफ पे कमाता हूं कंटिन्यूअसली रन करते हैं, यानी जो भी मेरा बिजनेस है इंटरनली जनरेटेड, यानी इंटरनली जनरेटेड गुडविल का मतलब वो गुडविल जो मैंने खुद से अर्न की अपने बिजनेस को प्रोसेस करते हुए, अपने बिजनेस को रन करते हुए, यानी जो मार्केट में मेरी वैल्यू बनी है मेरे प्रोडक्ट के बिहाफ पे, मेरी सर्विसेज के बिहाफ पे, ये गुडविल वो गुडविल कहलाती है जो मैंने अपने बिहाफ पे कमाई अपने बिजनेस को लॉन्ग वे में चलाते हुए।